नमस्ते। आज हम बनाएंगे जिंजर कैंडी। बहुत ही टेस्टी, आसान तरीके से घर की सामग्री से झटपट बन जाएगी और सर्दियों के मौसम में होने वाली गले की खराश, पुरानी खांसी इससे चुटकियों में गायब होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जल्दी से कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। अदरक ले लेंगे 100 से 150 ग्राम तक, और कच्ची हल्दी अब मार्केट में काफ़ी अच्छी आ रही है तो इसकी एक बड़ी गांठ ले लेंगे। और यह आंबा हल्दी है, ये भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, इसकी भी एक गांठ हम ले लेंगे। ये सारी चीज़ें हमने साफ़ करके रख ली हैं। गैस ऑन करते हैं, इस पे रखते हैं एक सेकने वाली जाली। ये अदरक का टुकड़ा रख लिया हमने, और ये दोनों टाइप की हल्दी के टुकड़े। आँच हम थोड़ी धीमी रखेंगे और इसे उलटते पलटते सेक लेंगे। तीनों ही चीज़ों की स्किन थोड़ी काली होने लगी है, हल्का हल्का ये सिकने लगा है। ये दोनों टाइप के हल्दी के टुकड़े सिक के तैयार है। इस तरह से ये सिक जाना चाहिए। इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं। सब तरफ से इसे घुमा घुमा के हमें अच्छे से सेक लेना है। आपके घर में अगर चूल्हा या सिगड़ी अवेलेबल हो तो आप उस पर भी सेक सकते हैं, उस पर तो ये बहुत अच्छे से सीख जाता है। अदरक भी अब सीख चुका है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। एक बाउल में हमने पानी ले लिया है, अब इसमें हम ये तीनों चीज़ें डाल देते हैं और इसको हम थोड़ा सा रगड़ कर साफ कर देंगे। चाकू की मदद से ऊपर का जला हुआ छिलका हटा देंगे। फिर से धोकर कपड़े से पोंछ लेंगे। अब इन्हें छोटे टुकड़ों में काट लेंगे ताकि मिक्सी में पीसने में आसानी हो। पानी डाले बिना ही इसे पीसें। देखिए, ये मिक्सचर अच्छे से बारीक पीस गया है ऐसे। अब हम इसमें डालने के लिए एक मसाला कूट लेते हैं। इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च गले की खराश में काफ़ी अच्छी होती है। और 4-5 लौंग। अगर आपके पास इलायची का पाउडर ना हो तो इसमें कुछ इलायची के दाने भी डाल सकते हैं। और जायफल, वो अगर आप किसके डालना चाहें तो किसके डालें, नहीं तो एक टुकड़ा इसी में आप कूट के डाल सकते हैं। इसमें हम थोड़ी सी सौंठ भी डालेंगे, लेकिन मेरे पास इलायची का और सौंठ का पाउडर है तो मैं वो पाउडर ही यूज़ करूँगी। इसे हम बारीक कूट लेते हैं। उस पर रखते हैं एक पैन। हो सके तो नॉनस्टिक पैन ही रखेंगे। और अब इसमें ये डाल देते हैं पिसी हुई हल्दी और अदरक का मिक्सचर। इसे हमने बिना पानी के ही पीसा था, क्योंकि अगर पानी डाल के हम पीसेंगे तो वो पानी को पकाने में काफ़ी समय लग जाएगा, और अगर पानी मॉइस्चर इसमें रह जाएगा तो हमारी ये जो कैंडी हम बना रहे हैं वो ख़राब हो सकती है। आँच को हम धीमी ही रखेंगे। इसे हम अच्छे से फैलाते हुए सेक लेते हैं, ताकि थोड़ा भी अगर मॉइस्चर इसमें बचा होगा तो वो निकल जाएगा।
ये जो अदरक और हल्दी का जो ये पिसा हुआ मिक्सचर है, ये एक छोटी कटोरी है, तो इसमें हम इससे डबल यानी 2 छोटी कटोरी गुड़ डालेंगे। ये हमने 1 कटोरी गुड़ डाला और ये है दूसरी कटोरी गुड़। इसे हमें अच्छे से मिलाते हुए पकाना है। अगर आपको कच्ची हल्दी नहीं मिलती है तो इस स्टेज पे आप अपना हल्दी पाउडर 1 छोटी चम्मच डाल सकते हैं, वो भी फ़ायदा करता है। वैसे सर्दियों के मौसम में ये कच्ची हल्दी हर कहीं मिल जाती है। देखिए गुड़ अच्छा सा मेल्ट हो गया है। इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। अब इस स्टेज में हमने जो काली मिर्च और लौंग कूट के रखा था वो डाल देते हैं। पाव चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। पाव टीस्पून इलायची पाउडर भी डालेंगे। यहाँ हमने अदरक डाला है, लेकिन इसके बावजूद हम आधा चम्मच सौंठ का पाउडर डालेंगे। सौंठ और गुड़ का कॉम्बिनेशन सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आधी छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे। थोड़ा सा जायफल घिस लेते हैं इसमें। मैंने अपने घर की तुलसी के कुछ पत्ते सुखा के रखे थे, उसका पाउडर मैं 1 चम्मच इसमें डाल रही हूँ। ये अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन तुलसी भी गले के लिए काफ़ी अच्छी होती है। सारी चीज़ें हम अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए मिक्सचर अच्छा गाढ़ा सा हो रहा है। इसे हमें लगातार चलाते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये मिक्सचर नीचे जल जाएगा। ठंड के मौसम में जब ठंड ज़्यादा बढ़ जाती है तो हर किसी को ठंडी हवा से गले में खराश और कफ होने लगता है। उसके लिए ये बहुत ही अच्छी दवाई है और इसे बच्चे बड़े सभी चाव से खा सकते हैं। देखिए अब इस स्टेज में हमें गैस को बंद कर देना है। अब इस मिक्सचर को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये मिक्सचर अब थोड़ा ठंडा हो गया है। इसे पूरा ठंडा नहीं होने दें, हल्का गर्म रहने पर ही हम इसकी कैंडीज़ बनाएंगे। हाथ पे थोड़ा सा घी लगा लेते हैं ताकि ये चिपके ना। वो इसकी छोटी छोटी मनचाहे आकार के आप बॉल्स बना सकते हैं। ऐसे यह हमने पिसी हुई शक्कर रख ली है। इसे हम एक एक कैंडी बना के इसमें हम कोट करते जाएंगे ताकि ये सारी कैंडीज़ आपस में चिपकती भी नहीं है और ये दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है। इस मिक्सचर को बहुत ज़्यादा ही ठंडा ना करें, नहीं तो ये कड़क हो जाएगा। कितनी ही सर्दियाँ पड़े, गले में खराश होते ही एक कैंडी अगर मुंह में आप रखेंगे, धीरे धीरे उसका अदरक का और गुड़ का रस आप गले में लेते रहिए, आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी। लेकिन एक बात है, ये कैंडी खाने के बाद आप 20 से 30 मिनट तक पानी बिल्कुल ना पिएं ताकि ये इसका रस आपके गले में लगा रहे। बहुत ही टेस्टी लगती है ये कैंडी, छोटे बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए आप थोड़ी इस तरह से छोटी छोटी कैंडीज़ बनाइए।
जिंजर कैंडी बनकर तैयार है। एक बार बनाकर रख लीजिए, सारे सीज़न इसका लाभ उठाइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें, और अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जल्दी से कर दीजिए। हम फिर आएंगे नए रेसिपीज़ के साथ।